दोस्तों ये आदमी एक चोर होता है जो अपने मुंह से चिंगम को निकालकर कार के हैंड लॉक में चिपका देता है। फिर एक बॉल को लेकर उसमें कैंची की मदद से एक होल को करके उसको भी हैंड लॉक पर चिपका देता है। फिर एक स्प्रे को मारकर उसके ऊपर से कुछ टैप को चिपकाने लगता है। लेकिन आगे जो इस आदमी के साथ हुआ उसे देखने से पहले अगर आप भी खाटू श्याम के भक्त हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नीचे कमेंट में जय श्री खाटू श्याम जरूर लिख देना। दोस्तों यह लड़का बड़ी ही आसानी से कार के लॉक को खोल देता है और चोरी करने में सक्सेस हो जाता है।